अष्टम सर्ग भरत की वन यात्रा। 8वें सर्ग में भरत अयोध्या से चित्रकूट की ओर प्रस्थान करते हैं। मार्ग में अयोध्यावासी भरत के साथ जाते हैं। चित्रकूट पहुंचकर भरत राम के दर्शन करते हैं और उन्हें वापस लौटने का आग्रह करते हैं। भरत अपनी मां की गलती के लिए क्षमा मांगते हैं और राम को राज्य लौटाने को कहते हैं, किंतु राम धर्म के पालन में अटल रहते हैं। भरत इसके बाद राम की पादुका ग्रहण कर अयोध्या लौट जाते हैं। इसी बीच लक्ष्मण और उर्मिला का एक क्षणिक मिलन भी होता है। चल चपल कलम निज चित्रकूट चल देखें, प्रभु चरण चिन्ह पर सफल भाल लिपि लेखें। संप्रति साकेत समाज वहीं है सारा, सर्वत्र हमारे संग स्वदेश हमारा। तरु तले विराजे हुए शिला के ऊपर, कुछ टिके धनुष की कोटि टेक कर भू पर। निज लक्ष्य सिद्धि सी तनिक घूम कर तिरछे, जो सींच रही थी पर्णकुटी के बिरछे। उन सीता को निज मूर्तिमयी माया को, प्रणय प्राणा को और कांत काया को। यों देख रहे थे राम अटल अनुरागी, योगी के आगे अलख ज्योति ज्यों जागी। अंचल पट कटी में खोस कछोटा मारे, सीता माता थी आज नई छवि धारे। थे अंकुर हितकर कलश पयोधर पावन, जन मात्र गर्व में कुशल वदन भव भावन। पहने थी दिव्य दुकूल अहावे ऐसे, उत्पन्न हुआ हो देह संग ही जैसे। कर पद मुख तीनों अतुल अनावृत पट से, थे पत्र पुंज में अलग प्रसून प्रकट से। कंधे ढककर कछ ठहर रहे थे उनके, रक्षक तक्षक से लहर रहे थे उनके। मुख धर्म बिंदु में ओस भरा अम्बुज सा, पर कहाँ कंटकित नाल सुपुलित भुज सा। पाकर विशाल कछ भार एड़ियाँ धसती, तब नख ज्योति मिस मृदुल अंगुलियाँ हंसती। पर पग उठने में भार उन्हीं पर पड़ता, तब अरुण एड़ियों से सुहास्य सा झड़ता। छोनी पर जो निज छाप छोड़ते चलते, पद पद्मों में मंजीर मराल मचलते। रुकने झुकने में ललित लंक लच जाती, पर अपनी छवि में छिपी आप बच जाती। तनु गौर केत की कुसुम कली का गाभा, थी अंग सुरभि के संग तरंगित आभा। भौरों से भूषित कल्प लता सी फूली, गाती थी गुनगुन गान भान सा भूली। निज शोध सदन में उटज पिता ने छाया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। सम्राट स्वयं प्राणेश सचिव देवर हैं, देते आकर आशीष हमें मुनिवर हैं। धन तुच्छ यहाँ यद्यपि असंख्य आकर हैं, पानी पीते मृग सिंह एक तट पर हैं। सीता रानी को यहाँ लाभ ही लाया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। क्या सुंदर लता वितान तना है मेरा, पुंजाकृति गुंजित कुंज घना है मेरा। जल निर्मल पवन पराग सना है मेरा, गढ़ चित्रकूट दृढ़ दिव्य बना है मेरा। प्रहरी निर्झर परिखा प्रवाह की काया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। औरों के हाथों यहाँ नहीं पलती हूँ, अपने पैरों पर खड़ी आप चलती हूँ। श्रमवारी विंदफल स्वास्थ्य युक्ति फलती हूँ, अपने अंचल से व्यजन आप झलती हूँ। तनुलता सफलता स्वाद आज ही आया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। जिनसे ये प्रणय प्राण त्राण पाते हैं, जी भरकर उनको देख जुड़ा जाते हैं। जब देव की देवर विचर विचर आते हैं, तब नित्य नए दो एक द्रव्य लाते हैं। उनका वर्णन ही बना विनोद सवाया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। किस लेकर स्वागत हेतु हिला करते हैं, मृदु मनोभाव सम सुमन खिला करते हैं। डाली में नव फल नित्य मिला करते हैं, तृण तृण पर मुक्ता भार झिला करते हैं। निधि खोले दिखला रही प्रकृति निज माया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। कहता है कौन की भाग्य ठगा है मेरा, वह सुना हुआ भय दूर भगा है मेरा। कुछ करने में अब हाथ लगा है मेरा, वन में ही तो गृहस्थ जगह है मेरा। वह वधू जानकी बनी आज यह जाया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। फल फूलों से है लदी डालियाँ मेरी, वे हरी पत्तलें भरी थालियाँ मेरी। मुनि बाल आए हैं यहाँ आलियाँ मेरी, तटनी की लहरें और तालियाँ मेरी। क्रीड़ा साम्राज्ञी बनी स्वयं निज छाया, मेरी कुटिया में राज भवन मन भाया। मैं पली पक्षिणी विपिन कुंज पिंजर की, आती है कोटर सदृश मुझे सुधघर की। मृदु तीक्ष्ण वेदना एक एक अंतर की, बन जाती है कल गीति समय के स्वर की।
कब उसे छेड़ यह कंठ यहाँ न अघाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। गुरुजन परिजन सब धन्य ध्येय हैं मेरे, औषधियों के गुण विगुण ज्ञेय हैं मेरे। वन देव देवियाँ अति थे हैं मेरे, प्रिय संग यहाँ सब प्रिय श्रेय हैं मेरे। मेरे पीछे ध्रुव धर्म स्वयं ही छाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। नाचो मयूर नाचो कपोत के जोड़े, नाचो कुरंग तुम लो उड़ान के तोड़े। गाओ दिवी चातक चटक भृंग भय छोड़े, वैदेही के वनवास बरस हैं थोड़े। तितली तूने यह कहाँ चित्रपट पाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। आओ कलापि निज चंद्र कला दिखलाओ, कुछ मुझसे सीखो और मुझे सिखलाओ। गाओ पिक मैं अनुकरण करूं तुम गाओ, स्वर खींच तनिकियों उसे घुमाते जाओ। सुख पढ़ो मधुर फल प्रथम तुम्ही ने खाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। ऐ राज हंसी तू तरस तरस क्यों रोती, तू सुक्ति वंचिता कहीं मैथिली होती। तो श्यामल तनु के श्रमज बिंदु में मोती, निज व्यजन पक्ष में तू अंकोर सुध खोती। जिन पर मानस ने पद्म रूप मुँह बाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। ओ निर्झर झरझर नाद सुनाकर झड़ तू, पथ के रोड़ों से उलझ सुलझ बढ़ अड़ तू। ओ उत्तरीय उड़ मोद पयोद घुमड़ तू, हम पर गिरी गदगद भाव सदैव उमड़ तू। जीवन को तूने गीत बनाया गाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। ओ भोली कोल की रात भिल बालाओ, मैं आप तुम्हारे यहाँ आ गई आओ। मुझको कुछ करने योग्य काम बतलाओ, दो अहो नव्यता और भव्यता पाओ। लो मेरा नागर भाव भेंट जो लाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। सब और लाभ ही लाभ बोध विनिमय में, उत्साह मुझे है विविध व्रत संचय में। तुम अर्धनग्न क्यों रहो अशेष समय में, आओ हम काते बुने गान की लय में। निकले फूलों का रंग ढंग से ताया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। थे समाधिस्थ से राम अनाहत सुनते, स्वर पत्र पत्र पर प्रेम जाल थे बुनते। कितने मीठे हैं मरे बीन के झाले, तरु झूम रहे थे हरे भरे मतवाले। गाओ मैथिली स्वच्छंद राम के रहते, सुन ले कोई भी आज मुझे यह कहते। निश्चिंत रहे जो करे भरोसा मेरा, बस मिले प्रेम का मुझे परोसा मेरा। आनंद हमारे ही अधीन रहता है, तब भी विषाद नरलोक व्यर्थ सहता है। करके अपना कर्तव्य रहो संतोषी, फिर सफल हो कि तुम विफल न होगे दोषी। निश्चिंत नारियां आत्मसमर्पण करके, स्वीकृति में ही कृतकृत्य भाव है नर के। गौरव क्या है जनभार वहन करना ही, सुख क्या है बढ़कर दुख सहन करना ही। कलिकाएं खिलने लगी फूल फिर फूले, खग मृग भी चरना छोड़ सभी सुध भूले। सन्नाटे में था एक यही रव छाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। देवर के सर की अनी बनाकर टाँकी, मैंने अनुजा की एक मूर्ति है आँकी। आंसू नैनों में हंसी वदन पर बाकी, कांटे समेटती फूल छींटती झांकी। निज मंदिर उसने यहीं कुटीर बनाया, मेरी कुटिया में राजभवन मन भाया। हा ठहरो बस विश्राम प्रिय लो थोड़ा, हे राज लक्ष्मी तुमने न राम को छोड़ा। श्रम करो स्वेद जल स्वास्थ्य मूल में ढालो, पर तुम यति का भी नियम स्वगति में पालो। तन्मय हो तुम सा किसी कार्य में कोई, तुमने अपने भी आज यहाँ सुध खोई। हो जाना लता न आप लता संलग्ना, कर तल तक तो तुम हुई नवल दल मग्ना। ऐसा ना हो कि मैं फिरूं खोजता तुमको, है मधुप ढूंढता यथा मनोज्ञ कुसुम को। वह सीता फल जब फले तुम्हारा चाहा, मेरा विनोद तो सफल हंसी तुम आया। तुम हंसो नाथ निज इंद्रजाल के फल पर ये फल होंगे प्रकट सत्य के बल पर। उनमें विनोद इनमें यथार्थता होगी, मेरे श्रमफल के रहें सभी रस भोगी। तुम माया में हो तद्यपि बड़े भोले हो, हंसने में भी तो झूठ नहीं बोले हो सचमुच क्या आनंद छिपूं मैं वन में, तुम मुझे खोजते फिरो गभीर गहन में। आमोदनी तुमको कौन छिपा सकता है, अंतर को अंतर अनायास तकता है। बैठी है सीता सदा राम के भीतर, जैसे विद्युत द्युति घनश्याम के भीतर। अच्छा ये पौधे कहो फलेंगे कब लो, हम और कहीं तो नहीं चलेंगे तब लो।
पौधे, सींचो ही नहीं इन्हें गोड़ो भी, डालो को चाहे जिधर उधर मोड़ो भी। पुरुषों को तो बस राजनीति की बातें, नृप में माली में काट छांट की घातें। प्राणेश्वर, उपवन नहीं किंतु यह वन है, बढ़ते हैं विटपी जिधर चाहता मन है। बंधन ही का तो नाम नहीं जनपद है, देखो कैसा स्वच्छंद यहाँ लघुनद है। इसको भी पुर में लोग बांध लेते हैं, हाँ वे इसका उपयोग बढ़ा देते हैं, पर इससे नद का नहीं उन्हीं का हित है। पर बंधन भी क्या स्वार्थ हेतु समुचित है। मैं तो नद का परमार्थ इसे मानूंगा, हित उसका उससे अधिक कौन जानूंगा। जितने प्रवाह हैं बहें अवश्य बहें वे, निज मर्यादा में किंतु सदैव रहें वे। केवल उनके ही लिए नहीं यह धरणी, है औरों की भी भार धारिणी भरणी। जनपद के बंधन मुक्ति हेतु हैं सबके, यदि नियम न हो उच्छिन्न सभी हों कब के। जब हम सोने को ठोक पीट गढ़ते हैं, तब मान मूल्य सौंदर्य सभी बढ़ते हैं। सोना मिट्टी में मिला खान में सोता, तो क्या इससे कृतकृत्य कभी वह होता। वह होता चाहे नहीं किंतु हम होते हैं, लोग उसी के लिए झींकते रोते। होकर भी स्वयं स्वर्णमयी ये बातें, पर वे सोने की नहीं लोभ की घातें। यूं तो फिर कह दो कहीं न कुछ भी होता, निर्द्वंद भाव ही पड़ा शून्य में सोता। हम तुम तो होते कांत न थे कब कांते, हैं और रहेंगे नित्य विविध वृतांते। हमको लेकर ही अखिल सृष्टि की क्रीड़ा, आनंदमयी नित नई प्रसव की पीड़ा। फिर भी नद का उपयोग हमारे लेखे, किसने है उसके भाव सोच कर देखे। पर नद को ही अवकाश कहाँ है इसका, सोचो जीवन है श्लाघ्य स्वार्थ में किसका। करते हैं जब उपकार किसी का हम कुछ, होता है तब संतोष हमें क्या कम कुछ। ऐसा ही नद के लिए मानते हैं हम, अपना जैसा ही उसे जानते हैं हम। जल निष्फल था यदि तृष्णा न हम में होती, है वही उगाता अन्न चुगाता मोती। निज हेतु बरसता नहीं व्योम से पानी, हम हो समष्टि के लिए व्यष्टि बलिदानी। तुम इसी भाव से भरे यहाँ आए हो, यह घनश्याम तनु धरे हरे छाए हो। तो बरसो सर से रहे न भूमि जली सी, मैं पाप पुंज पर टूट पड़ूं बिजली सी। हाँ इसी भाव से भरा यहाँ आया मैं, कुछ देने ही के लिए प्रिय लाया मैं। निज रक्षा का अधिकार रहे जन जन को, सबकी सुविधा का भार किंतु शासन को। मैं आर्यों का आदर्श बताने आया, जन सम्मुख धन को तुच्छ जताने आया। सुख शांति हेतु मैं क्रांति मचाने आया, विश्वासी का विश्वास बचाने आया। मैं आया उनके हेतु की जो तापित हैं, जो विवश विकल बलहीन दीन सापित हैं। हो जाएं अभय वे जिन्हें की भय भासित है, जो कोणप कुल से मूक सदृश शासित हैं। मैं आया जिसमें बनी रहे मर्यादा, बच जाए प्रलय से मिटे न जीवन सादा। सुख देने आया दुख झेलने आया, मैं मनुष्यत्व का नाट्य खेलने आया। मैं यहाँ एक अवलंब छोड़ने आया, गढ़ने आया हूँ नहीं तोड़ने आया। मैं यहाँ जोड़ने नहीं बांटने आया, जगदुपवन के झंखाड़ छांटने आया। मैं राज्य भोगने नहीं भुगाने आया, हंसों को मुक्ता मुक्ति जुगाने आया। भव में नव वैभव व्याप्त कराने आया, नर को ईश्वरता प्राप्त कराने आया। संदेश यहाँ मैं नहीं स्वर्ग का लाया, इस भूतल को ही स्वर्ग बनाने आया। अथवा आकर्षण पुण्य भूमि का ऐसा, अवतरित हुआ मैं आप उच्च फल जैसा। जो नाम मात्र ही स्मरण मदी करेंगे, वे भी भवसागर बिना प्रयास तरेंगे। पर जो मेरा गुण कर्म स्वभाव धरेंगे, वे औरों को भी तार पार उतरेंगे। पर होगा यह उद्देश्य सिद्ध क्या वन में, संभव है चिंतन मनन मात्र निर्जन में। वन में निज साधन सुलभ धर्म ना होगा, जब मनसा होगा तब न कर्म ना होगा। बहुजन वन में है बने ऋक्ष वानर से, मैं दूंगा अब आर्यत्व उन्हें निज कर से। चल दंडक वन में शीघ्र निवास करूंगा, निज तपोघनों के विघ्न विशेष हरूंगा। उच्चारित होती चले वेद की वाणी, गूंजे गिरि कानन सिंधु पार कल्याणी। अंबर में पावन होम धूम गहरा में, वसुधा का हरा दुकूल भरा लहरावे। तत्वों का चिंतन करें स्वस्थ हों ज्ञानी, निर्विघ्न ध्यान में निरत रहें सब ध्यानी।
आहुतियाँ पड़ती रहें अग्नि में क्रम से, उस तपस त्याग की विजय वृद्धि हो हमसे। मुनियों को दक्षिण देश आज दुर्गम है, बर्बर कोणप गण यहाँ उग्र यमसम है। वह भौतिक मद से मत यथेच्छाचारी, मेटूंगा उसकी कुगति कुमति में सारी। पर यह क्या खगमृग भीत भगे आते हैं, मानो पीछे से व्याध लगे आते हैं। चर्चा भी अच्छी नहीं बुरों की मानो, सांपों की बातें जहाँ वहीं वे जानो। अस्फुट कोलाहल भरित मर्मरित वन है, वह धूलि धूसरित उच्च गंभीर गगन है। बढ़कर प्रणाम कर वशिष्ठ आदि मुनियों को, प्रभु ने आदर से लिया ग्रही गुनियों को। जिस पर पाले का एक पर्त सा छाया, हत जिसकी पंकज पंक्ति अचल सी काया। उस सरसी सी आभरण रहित सितवसना, सिंहरे प्रभु माँ को देख हुई जड़ रसना। हातात कहा चित्कार समान उन्होंने, सीता से लक्ष्मण लगे उसी क्षण रोने। उमड़ा माओ का हृदय हाय ज्यों फटकर, चिरमौन हुए वे तात तुम्ही को रटकर। जितने आगत हैं रहें क्यों न गत धर्मा, पर मैं उनके प्रति रहा क्रूर ही कर्मा। दिग्गुरु वशिष्ठ ने उन्हें सांत्वना बढ़कर, थे समुपस्थित सर्वत्र कीर्ति पर चढ़कर। वे आप उर्रण ही नहीं हुए जीवन से, उल्टा भव को कर गए ऋणी निज धन से। वे चार चार दे गए एक के बदले, तुम एक को यूं तज गए टेक के बदले। वे हैं असोचे हाँ स्मरण योग्य हैं सबके, अभिमान योग्य अनुकरण योग्य हैं सबके। बोले गुरु से प्रभु साश्रु वदन, बंधांजलि दे सकता हूँ क्या उन्हें अभी श्रद्धांजलि। पितृदेव गए हैं त्रसित भाव से सुरपुर, भर आया उनका गला हुआ आतुर उर। फिर बोले वे क्या करूं और मैं कहिए, गुरुदेव आप ही तात तुल्य अब रहिए। वह भार प्राप्त है मुझे प्रपूर्ण प्रथम ही, हम जब जो उनके लिए करें है कम ही। भगवन इस जन्म में भक्ति भाव अविचल है, पर अर्पणार्थ बस पत्र पुष्प फल जल है। हाँ याद न आवे उन्हें तुम्हारे वन की, प्रभु जननी रोने लगी व्यथा से मन की। वे सब दुखों से परे आज हैं देवी, स्वर्गीय भाव से भरे आज हैं देवी। उनको न राम वनवास देख दुख होगा, अवलोक भरत का वही भाव सुख होगा। गुरु गिरा श्रवण पर सभी हुए गदगद से, बोले तब राघव भरे स्नेह के नद से। पूजा न देख कर देव भक्ति देखेंगे, थोड़े को भी वे सदैव बहुत लेखेंगे। कौशल्या को अब रहा न मान परेखा, पर कई कई की और उन्होंने देखा। बोली वह अपना कंठ परिष्कृत करके, प्रभु के कंधे पर वलय शून्य कर धर के। है श्रद्धा पर ही श्राद्ध न आडंबर पर तुम्हें कमी क्या, करो कहें जो गुरुवर। यह कह मानो निज भार उतारा उसने, लक्ष्मण जननी की ओर निहारा उसने। कुछ कहा सुमित्रा ने न अश्रुमय मुख से, सिर से अनुमति दी नेत्र पोंछ कर दुख से। जो आज्ञा कह प्रभु घूम अनुज से बोले, लेकर अपने कुछ चुने वनेचर भोले। सबका स्वागत सत्कार करो तुम तब लो, मैं करूं स्वयं करणीय कार्य सब जब लो। यह कह सीता सह नदी तीर प्रभु आए, श्रद्धा समेत सद्धर्म समान सुहाए। पीछे परिजन विश्वास सदृश थे उनके, फल सम लक्ष्मण ने दिया आपको चुन के। पटमंडप चारों ओर तने मन भाए, जिन पर रसाल मधुनिम्ब जम्बुवट छाए। मानो बहुकटिपट चित्रकूट ने पाए, कीवा नूतन घन उसे घेर घिर आए। आलान बने द्रुमकांड गजों के जैसे, आलान बने द्रुमकांड गजों के जैसे। गज निगड़ वलय बन गए द्रुमों के वैसे। युद्धपत्र पीठ पर पड़े फुरहरी आई, घोड़ों ने ग्रीवा मोड़ दृष्टि दौड़ाई। नव उपनिवेश सा बसा घड़ी भर ही में, समझा लोगों ने की है सभी घर ही में। लग गई हाट जिसमें न पड़े कुछ देना, ले ले उसमें जो वस्तु जिन्हें हो लेना। बहुकंद मूल फल कोल भील लाते थे, पहुँचाते थे सर्वत्र प्रीति पाते थे। बस पत्र पुष्प हम वन्यचरों की सेवा, महुआ मेवा है बेर कलेवा देवा। उस और पिता के भक्तिभाव से भर के, अपने हाथों उपकरण इकट्ठे करके। प्रभु ने मुनियों के मध्य श्राद्ध विधि साधी, ज्यों दंड चुकावे आप अवस अपराधी। पाकर पुत्रों में अटल प्रेम अघटित सा, पितुरात्मा का परितोष हुआ प्रकटित सा। हो गई होम की शिखा समुज्वल दूनी, मंदानिल में मिल खिली धूप की धूनी।
अपना आमंत्रित अतिथि मानकर सबको पहले परोस परितृप्ति दान कर सबको। प्रभु ने स्वजनों के साथ किया भोजन यो, सेवन करता है मंद पवन उपवन जो। तदनंतर बैठी सभा उटज के आगे, नीले वितान के तले दीप बहु जागे। टकटकी लगाए नयन सुरों के थे वे, परिणामोत्सुक उन भयातुरों के थे वे। उत्फुल्ल करौंदी कुंज वायु रह रह कर, करती थी सबको पुलक पूर्ण मह मह कर। वह चंद्रलोक था कहाँ चांदनी वैसी, प्रभु बोले गिरा गंभीर नीर निधि जैसी। हे भरत भद्र अब कहो अभिप्सित अपना, सब सजग हो गए भंग हुआ जो सपना। हे आर्य रहा क्या भरत अभिप्सित अब भी, मिल गया अकंटक राज्य उसे जब तब भी। पाया तुमने तरुतले अरण्य बसेरा, रह गया अभिप्सित शेष तदपि क्या मेरा। तनु तड़प तड़प कर तप्त तात ने त्यागा, क्या रहा अभिप्सित और तथापि अभागा। हाँ इसी अयस के हेतु जनन था मेरा, निज जननी ही के हाथ हनन था मेरा। अब कौन अभिप्सित और आर्य वह किसका, संसार नष्ट है भ्रष्ट हुआ घर जिसका। मुझसे मैंने ही आज स्वयं मुँह फेरा, हे आर्य बता दो तुम ही अभिप्सित मेरा। प्रभु ने भाई को पकड़ हृदय पर खींचा, रोदन जल से सविनोद उन्हें फिर सींचा। उसके आशय की था मिलेगी किसको, जनकर जननी ही जान न पाई जिसको। यह सच है तो अब लौट चलो तुम घर को, चौंके सब सुनकर अटल के कई स्वर को। सबने रानी की ओर अचानक देखा, वह धव्य तुषारा व्रता यथा विधुलेखा। बैठी थी अचल तथापि असंख्य तरंगा, वह सिंही अब थी हा गौमुखी गंगा। हा जनकर भी मैंने न भरत को जाना, सब सुन ले तुमने स्वयं अभी यह माना। यह सच है तो फिर लौट चलो घर भैया, अपराधिन मैं हूँ तात तुम्हारी मैया। दुर्बलता का ही चिन्ह विशेष शपथ है, पर अबला जन के लिए कौन सा पथ है। यदि मैं उकसाई गई भरत से हूँ, तो पति समान ही स्वयं पुत्र भी खोऊं। ठहरो मत रोको मुझे कहूँ सो सुन लो, पाओ यदि उसमें सार उसे सब चुन लो। करके पहाड़ सा पाप मौन रह जाऊं, राई भर भी अनुताप न करने पाऊं। थी सनक्षत्र शशि निशा ओस टपकाती, रोती थी नीरव सभा हृदय थपकाती। उल्कासी रानी दिशा दीप्ति करती थी, सब में भय विस्मय और खेद भरती थी। क्या कर सकती थी मरी मंथरा दासी, मेरा ही मन रह सका न निज विश्वासी। जल पंजर गत अब अरे अधीर अभागे, वे ज्वलित भाव थे स्वयं तुझी में जागे। पर था केवल क्या ज्वलित भाव ही मन में, क्या शेष बचा था कुछ न और इस जन्म में। कुछ मूल्य नहीं वात्सल्य मात्र क्या तेरा, पर आज अन्य सा हुआ वत्स भी मेरा। थूके मुझ पर त्रैलोक्य भले ही थूके, जो कोई जो कह सके कहे क्यों चूके। छीने न मातृपद किंतु भरत का मुझसे, रे राम दुहाई करूं और क्या तुझसे। कहते आते थे अभी यही नरदेही, माता न कुमाता पुत्र कुपुत्र भले ही। अब कहें सभी ये हाय विरुद्ध विधाता, है पुत्र पुत्र ही रहे कुमाता माता। बस मैंने इसका बाह्य मात्र ही देखा, दृढ़ हृदय न देखा मृदुल गात्र ही देखा। परमार्थ न देखा पूर्ण स्वार्थ ही साधा, इस कारण ही तो हाय आज यह बाधा। युग युग तक चलती रहे कठोर कहानी, रघुकुल में भी थी एक अभागी रानी। निज जन्म जन्म में सुने जीव यह मेरा, धिक्कार उसे था महास्वार्थ ने घेरा। 100 बार धन्य वह एक लाल की माई, जिस जननी ने है जना भरत सा भाई। पागल सी प्रभु के साथ सभा चिल्लाई, 100 बार धन्य वह एक लाल की माई। हा लाल उसे भी आज गमाया मैंने, विकराल कुयस ही यहाँ कमाया मैंने। निज स्वर्ग उसी पर वार दिया था मैंने, हर तुम तक से अधिकार लिया था मैंने। पर वही आज यह दीन हुआ रोता है, संकित सबसे घृत हरिण तुल्य होता है। श्रीखंड आज अंगार चंड है मेरा, फिर इससे बढ़कर कौन दंड है मेरा। पटके मैंने पद पाणी मोह के नद में, जन क्या क्या करते नहीं स्वप्न में मद में। हाँ दंड कौन क्या उसे डरूंगी अब भी, मेरा विचार कुछ दयापूर्ण हो तब भी। हा दया हंत वह घृणा, आह वह करुणा, वैतरणी सी है आज जानवी वरुणा। सह सकती हूँ चिर नरक सुने सुविचारी, पर मुझे स्वर्ग की दया दंड से भारी।
लेकर अपना यह कुलिस कठोर कलेजा, मैंने इसके ही लिए तुम्हें वन भेजा। घर चलो इसी के लिए न रूठो अभियों, कुछ और कहूँ तो उसे सुनेंगे सभियों। मुझको यह प्यारा और इसे तुम प्यारे, मेरे दुगने प्रिय रहो न मुझसे न्यारे। मैं इसे न जानूं किंतु जानते हो तुम, अपने से पहले इसे मानते हो तुम भ्राताओं का प्रेम परस्पर जैसा, यदि वह सब पर यूं प्रकट हुआ है वैसा, तो पाप दोष भी पुण्य तोष है मेरा, मैं रहूं पंकिला पद्म कोश है मेरा। आगत ज्ञानी जन उच्च भाल ले लेकर, समझावें तुमको अतुल युक्तियां देकर। मेरे तो एक अधीर हृदय है बेटा, उसने फिर तुमको आज भुजा भर भेटा। देवों की ही चिरकाल नहीं चलती है, दैत्यों की भी दुर्व्रत यहाँ फलती है। हंस पड़े देव के कई कथन यह सुनकर, रो दिए क्षुब्ध दुर्देव दैत्य सिर धुनकर। छल किया भाग्य ने मुझसे अयस देने का, बल दिया उसी ने भूल मान लेने का। अब कटे सभी वे पास नास के प्रेरे, मैं वही के कई वही राम तुम मेरे। होने पर बहुधा अर्धरात्रि अंधेरी, जी जी आकर करती पुकार थी मेरी। लो कुहुकिनी अपना कुहुक राम यह जागा, निज मंझली माँ का स्वप्न देख उठ भागा। भ्रम हुआ भरत पर मुझे व्यर्थ संशय का, प्रतिहिंसा ने ले लिया स्थान तब भय का। तुम पर भी ऐसी भ्रांति भरत से पाती, तो उसे मनाने भी न यहाँ मैं आती। जी जी ही आती किंतु कौन मानेगा, जो अंतर्यामी वही इसे जानेगा। हे अम्ब तुम्हारा राम जानता है सब, इस कारण वह कुछ खेद मानता है कब। क्या स्वाभिमान रखती न के कई रानी, बतला दे कोई मुझे उच्च कुल मानी। सहती कोई अपमान तुम्हारी अम्बा, पर हाय आज वह हुई निपट ना लंबा। मैं सहज माननी रही वही छत्राणी, इस कारण सीखी नहीं दैन्य वाणी। पर महादीन हो गया आज मन मेरा, भावज्ञ सहेजो तुम्ही भाव धन मेरा। समुचित ही मुझको विश्व घृणा ने घेरा, समझाता कौन सशांति मुझे भ्रम मेरा। यों ही तुम वन को गए देव सुरपुर को, मैं बैठी ही रह गई लिए इस उर को। बुझ गई पिता की चिता भरत बुझधारी, पितृभूमि आज भी तप्त तथापि तुम्हारी। भय और शोक सब दूर उड़ाओ उसका, चलकर सुचरित हृदय जुड़ाओ उसका। हो तुम्ही भरत के राज्य स्वराज्य संभालो, मैं पाल सकी न स्वधर्म उसे तुम पालो। स्वामी को जीते जी न दे सकी सुख में, मरकर तो उनको दिखा सकूं यह मुख में। मर मिटना भी है एक हमारी क्रीड़ा, पर भरत वाक्य है सहूं विश्व की व्रीड़ा। जीवन नाटक का अंत कठिन है मेरा, प्रस्ताव मात्र में जहाँ अधैर्य अंधेरा। अनुशासन ही था मुझे अभी तक आता, करती मैं तुमसे विनय आज यह माता। हाँ मात मुझको करो न यूं अपराधी, मैं सुन न सकूंगा बात और अब आधी। कहती हो तुम क्यों अन्य तुल्य यह वाणी, क्या राम तुम्हारा पुत्र नहीं वह मानी। इस भांति मनाकर हाय मुझे न रुठाओ, जो उठूं न मैं क्यों तुम ही न आप उठाओ। वे शैशव के दिन आज हमारे बीते, माँ के शिशु क्यों शिशु ही न रहे मन चीते। तुम रीझ खींच कर कोप जानती मुझको, हंस आप रुठाती आप मनाती मुझको। वे दिन बीते तुम जीर्ण दुख की मारी, मैं बड़ा हुआ अब और साथ ही भारी। अब उठा सकोगी तुम न तीन में कोई, तुम हल्के कब थे हंसी के कई रोई। माँ अब भी तुमसे राम विनय चाहेगा, अपने ऊपर क्या आप अदृढ़ ढाहेगा। अब तो आज्ञा की अम्ब तुम्हारी वारी, प्रस्तुत हूँ मैं भी धर्म धनु धृतधारी। जननी ने मुझको जना तुम्ही ने पाला, अपने सांचे में आप यत्न से ढाला। सबके ऊपर आदेश तुम्हारा मैया, मैं अनुचर पूत सपूत प्यार का भैया। वनवास लिया है मान तुम्हारा शासन, लूंगा न प्रजा का भार राज सिंहासन। पर यह पहला आदेश प्रथम हो पूरा, वह तात सत्य भी रहे न अम्ब अधूरा। जिस पर हैं अपने प्राण उन्होंने त्यागे, मैं भी अपना व्रत नियम निभाऊं आगे। निष्फल न गया माँ यहाँ भरत का आना, सिर माथे मैंने वचन तुम्हारा माना। संतुष्ट मुझे तुम देख रही हो वन में, सुख धन धरती में नहीं किंतु निज मन में। यदि पूरा प्रत्यय न हो तुम्हें इस जन पर,
तो चढ़ सकते हैं राजदूत तो घन पर। राघव तेरे ही योग्य कथन है तेरा, दृढ़ बाल हटी तू वही राम है मेरा। देखें हम तेरा अवधि मार्ग सब सहकर, कौशल्या चुप हो गई आप यह कहकर। ले एक सांस रह गई सुमित्रा भोली, कैकेयी ही फिर रामचंद्र से बोली। पर मुझको तो परितोष नहीं है इससे, हाँ तब तक मैं क्या कहूँ सुनूंगी किससे। जीती है अब भी अम्ब उर्मिला बेटी, इन चरणों की चिरकाल रहूं मैं चेटी। रानी तूने तो रुला दिया पहले ही, यह कह कांटों पर सुला दिया पहले ही। आ मेरी सबसे अधिक दुखिनी, आजा पिस मुझसे चंदन लता मुझी पर छा जा। हे वत्स तुम्हें वनवास दिया मैंने ही, अब उसका प्रत्याहार किया मैंने ही। पर रघुकुल में जो वचन दिया जाता है, लौटा कर वह कब कहाँ लिया जाता है। क्यों व्यर्थ तुम्हारे प्राण खिन्न होते हैं, वे प्रेम और कर्तव्य भिन्न होते हैं। जाने दो निर्णय करे भरत ही सारा, मेरा अथवा है कथन यथार्थ तुम्हारा। मेरी इनकी चिर पंच रही तुम माता, हम दोनों के मध्यस्थ आज ये भ्राता। हाँ आर्य भरत के लिए और था इतना, बस भाई लोमा कहे और ये कितना। कहने को तो है बहुत दुख से सुख से, पर आर्य कहूँ तो कहूँ आज किस मुख से। तब भी है तुमसे विनय लौट घर आओ, इस जाओ का क्या अर्थ मुझे बतलाओ। प्रभु पूर्ण करूँगा यहाँ तुम्हारा व्रत में, पर क्या अयोग्य असमर्थ और अनिरत में। यह सुनना भी है पाप भिन्न हूँ क्या मैं, इस शंका से भी नहीं खिन्न हूँ क्या मैं। हम एक आत्मा है तदपि भिन्न है काया, तो इस काया पर नहीं मुझे कुछ माया। सड़ जाए पड़ी यह इसी उटज के आगे, मिल जाए तुम्ही में प्राण आर्त अनुरागे। पर मुझे प्रयोजन अभी अनुज स्तन का, तो भार उतारो तात तनिक इस जन का। तुम निज विनोद में विथा छिपा सकते हो, करके इतना आयास नहीं थकते हो। पर मैं कैसे किस लिए सहूँ यह कितना, मुझ जैसे मेरे लिए तुम्हें यह कितना। शिष्टागम निष्फल नहीं कहीं होता है, वन में भी नागर भाव बीज बोता है। कुछ देख रही है दूर दृष्टिमति मेरी, क्या तुम्हें इष्ट है वीर विफल गति मेरी। तुमने मेरा आदेश सदा से माना, हे तात कहूँ क्यों आज व्यर्थ हठ ठाना। करने में निज कर्तव्य कुयस भी यस है, हे आर्य तुम्हारा भरत अतीव अवस है। क्या कहूँ और क्या करूँ कि पथ में पाऊँ, क्या कहूँ और क्या करूँ कि मैं पथ पाऊँ। क्षण भर ठहरो मैं ठगा न सहसा जाऊँ। सन्नाटा सा छा गया सभा में क्षण भर, हिल सका न मानो स्वयं काल भी कण भर। जावाली जरठ को हुआ मौन दुस्सहसा, बोले वे स्वजटिल शीर्ष डुला कर सहसा। ओहो मुझको कुछ नहीं समझ पड़ता है, देने को उल्टा राज्य द्वंद्व लड़ता है। पितृवध तक उसके लिए लोग करते हैं, हे मुने राज्य पर वही मरते मरते हैं। हे राम त्याग की वस्तु नहीं वह ऐसी, पर मुने भोग की भी न समझिए वैसी। हे तरुण तुम्हें संकोच और भय किसका, हे जरठ नहीं इस समय आपको जिसका। पशु पक्षी तक हे वीर स्वार्थ लक्षी हैं, हे धीर किंतु मैं पशु न आप पक्षी हैं। मत की स्वतंत्रता विशेषता आर्यों की, निज मत के ही अनुसार क्रिया कार्यों की। हे वत्स विफल परलोक दृष्टि निज रोको, पर यही लोक हे तात आप अवलोको। यह भी विनश्य है इसीलिए हूँ कहता, क्या हम रहते या राज्य हमारा रहता। मैं कहता हूँ सब भस्म शेष जब लोगो, तब दुख छोड़कर क्यों न सौख्य ही भोगो। पर सौख्य कहाँ है मुने आप बतलावें, जन साधारण ही जहाँ मानते आवें। पर साधारण जन आप न हमको जाने, जन साधारण के लिए भले ही माने। यह भावुकता है हमें इसी में सुख है, फिर पर सुख में क्यों चारु वाक्य यह दुख है। तब वामदेव ने कहा धन्य भावुकता, कर सकता उसका मूल्य कौन है चुकता। भावुक जन से ही महत् कार्य होते हैं, ज्ञानी संसार असार मान रोते हैं। किनसे विवाद है आर्य आप करते हैं, बोले लक्ष्मण ये सौख्य खोज मरते हैं। सुख मिले जहाँ पर जिन्हें स्वाद वे चखें, पर औरों का भी ध्यान कृपा कर रखें। शासन सब पर है इसे न कोई भूले, शासक पर भी वह भी न फूल कर ऊले।
हंसकर जा वाली वशिष्ठ और तब हेरे, मुस्काकर गुरु ने कहा शिष्य हैं मेरे। मन चाहे जैसे और परीक्षा लीजिए, आवश्यक हो तो स्वयं स्वदीक्षा दीजिए। प्रभु बोले शिक्षा वस्तु सदैव अधूरी, हे भरत भद्र हो बात तुम्हारी पूरी। हे देव विफल हो वार वार भी मन की, आशा अटकी है अभी यहाँ इस जन की। जब तक पितुराज्ञा आर्य यहाँ पर ताले, तब तक आर्या ही चले स्वराज्य संभाले। भाई अच्छा प्रस्ताव और क्या इससे, हमको तुमको संतोष सभी को जिससे। पर मुझको भी तो तब न मैथिली बोली, कुछ हुई कुटिल सी सरल दृष्टियाँ भोली। कह चुके अभिमुनि सभी स्वार्थ ही देखे, अपने मत में वे यहाँ मुझी को लेखे। भाभी तुम पर है मुझे भरोसा दूना, तुम पूर्ण करो निज भरत मातृपद ऊना। जो कौशलेश्वरी हाय वे सिए उनके, मंडन है अथवा चिन्ह से सिए उनके। देवर न रुलाओ आहा मुझे रोकर यूं, कातर होते हो तात पुरुष होकर यूं। स्वयमेव राज्य का मूल्य जानते हो तुम, क्यों उसी धूल में मुझे सानते हो तुम। मेरा मंडन सिंदूर बिंदु यह देखो, सौ रत्नों से इसे अधिक तुम लेखो। सत चंद्र हार उस एक अरुण के आगे, कब स्वयं प्रकृति ने नहीं स्वयं ही त्यागे। इस निज सुहाग की सुप्रभात वेला में, जागृत जीवन की खंडमयी खेला में, मैं अम्बा सम आशीष तुम्हें दूं आओ, निज अग्रज से भी शुभ्र सुयस तुम पाओ। मैं अनुग्रहित हूँ अधिक कहूँ क्या देवी, निज जन्म जन्म में रहूं सदा पद सेवी। हे यशस्विनी तुम मुझे मान्य हो यश से, पर लगे न मेरे वचन तुम्हें कर्कश से। तुमने मुझको यश दिया स्वयं श्रीमुख से, सुख दान करे अब आर्य बचा कर दुख से। हे राघवेंद्र यह दास सदा अनुयायी, है बड़ी दंड से दया अंत में न्यायी। क्या कुछ दिन तक भी राज्य भार है भाई, सब जाग रहे हैं अर्धरात्रि हो आई। हे देव भार के लिए नहीं रोता हूँ, इन चरणों पर ही मैं अधीर होता हूँ। प्रिय रहा तुम्हें यह दया घ्रष्ट लक्षण तो, कर लेंगी प्रभु पादुका राज्य रक्षण तो जैसी आज्ञा आर्य सुखी हों वन में, जूझेगा दुख से दास उदास भवन में। बस मिले पादुका मुझे उन्हें ले जाऊं, बच उनके बल पर अवधि पार में आऊं। हो जाए अवधि में अवध अयोध्या अब से, मुख खोल नाथ कुछ बोल सकूं मैं सबसे। रे भाई तूने रुला दिया मुझको भी, शंका थी तुझसे यही अपूर्व अलोभी। था यही अभिप्सित तुझे रहे अनुरागी, तेरी आर्या के वचन सिद्ध हैं त्यागी। अभिषेक अम्भो कहाँ अधिष्ठित कहिए, उसकी इच्छा है यहीं तीर्थ बन रहिए। हम सब भी कर लें तनिक तपोवन यात्रा, जैसी इच्छा पर रहे नियत ही मात्रा। तब सबने जय जयकार किया मन माना, वंचित होना भी श्लाघ्य भरत का जाना। पाया अपूर्व विश्राम सांस सी लेकर, गिरने सेवा की शुद्ध अनिल जल देकर। मूंदे अनंत ने नयन धार वह झांकी, शशि खिसक गया निश्चित हंसी हंस बाकी। द्विज चहक उठे हो गया नया उजियाला, हाटक पट पहने दीख पड़ी गिरिमाला। सिंदूर चढ़ा आदर्श दिनेश उदित था, जन जन अपने को आप निहार मुदित था। सुख लूट रहे थे अतिथि विचर कर गाकर, हम धन्य हुए इस पुण्य भूमि पर आकर। इस भांति जनों के मनो मुकुल खिलते थे, नव नव मुनि दर्शन प्रकृति दृश्य मिलते थे। गुरुजन समीप थे एक समय जब राघव, लक्ष्मण से बोली जनक सुता सा लाघव। हे तात ताल संपुटक तनिक ले आना, बहनों को वन उपहार मुझे है देना। जो आज्ञा लक्ष्मण गए तुरंत कुटी में, जो घुसे सूर्य कर निकर सरोज पुटी में जाकर। परंतु जो वहां उन्होंने देखा, तो दीख पड़ी कोणस्थ उर्मिला रेखा। यह काया है या शेष उसी की छाया, क्षण भर उनकी कुछ नहीं समझ में आया। मेरे उपवन के हरिण आज वनचारी, मैं बांध न लूंगी तुम्हें तजो भय भारी। गिर पड़े दौड़ सौमित्र प्रिया पद तल में, वह भीग उठी प्रिय चरण धरे द्रगजल में। वन में तनिक तपस्या करके बनने दो मुझको निज योग्य, भाभी की भगनी तुम मेरे अर्थ नहीं केवल उपभोग्य। हाँ स्वामी कहना था क्या क्या, कह न सकी कर्मों का दोष, पर जिसमें संतोष तुम्हें हो मुझे उसी में है संतोष।
एक घड़ी भी बीत न पाई, बाहर से कुछ वाणी आई। सीता कहती थी कि अरे रे, आ पहुँचे पितृपद भी मेरे।